जैसे मैंने आपको बताया पहले कि कैट्स के अंदर ये जो कैट्स गैंग है, इसके अंदर विड्रॉ का ऑप्शन उन्होंने दे दिया है, तो अभी सर्वर डाउन है। तो जैसे ही इसका ये आपका ओपन हो जाएगा तो आपको इसके अंदर एयर ड्रॉप का ऑप्शन जो है वो नज़र आ जाएगा। उसके अंदर हमने एक्सचेंज अपनी कनेक्ट करनी है, तो एक्सचेंज में नेक्स्ट वीडियो में आपको बता रहा हूँ किस तरह से आपने कौन सा एड्रेस किस तरह से निकालना है और यूआईडी किस तरह से। ठीक है, तो आपने यहाँ पर लगा देनी है एक्सचेंजेस में अपने और कनेक्ट हो जाएगा आपका।